सिर्फ कांड को लेकर बड़ी खबर। आरोपी आलोक सिंह के साथ अखिलेश यादव की फोटो वायरल हो रही है। सोशल मीडिया पर ये दोनों की तस्वीर अब सामने आ गई है। एक तरफ जहां अखिलेश यादव लगातार इस पूरे मामले पर सरकार से सवाल पूछ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ आरोपी आलोक सिंह के साथ अखिलेश यादव की अब फोटो वायरल हो रही है। सोशल मीडिया पर दोनों की तस्वीर सामने आई है। आपके मोबाइल पर तुरंत आएगी ब्रेकिंग न्यूज। स्क्रीन पर सबसे पहले दिखेगी बड़ी खबर। देश दुनिया की हर खबर एक जगह। अब आपके मोबाइल पर तुरंत फटाफट इंस्टॉल कीजिए न्यूज नेशन ऐप और रखिए खुद को अपडेट।